बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पंजाबी पॉइंट में खुश आमदीद। आज मैं जिस ट्रैक्टर का आपको रिव्यू करवाऊंगा 480 स्पेशल मॉडल 2002, लोकेशन सरगोदा। और लास्ट में मैं आपको इसकी डिमांड के बारे में बताऊंगा। बैक टायर जो कि आपने देखे हैं न्यू है, और आपको ये साइड से इंजन और नज़र आ रहा है। आप देख सकते हैं, मैं आपको टायर दिखा देता हूँ। बैक टायर आप देख सकते हैं, बिल्कुल अभी न्यू डलवाए हैं इन लोगों ने टायर। रिम का कलर साफ है। मुकम्मल ट्रैक्टर 13 आने है जिस हालत में आप देख रहे हैं। और इसके बाद मैं आपको इसका दूसरी साइड से जनरेटर और सलेंसर बॉडी आपको नज़र आ रही है, बिल्कुल साफ सुथरी कंडीशन में। इंजन का कलर भी आप देख सकते हैं। मुकम्मल आपको शो दिखा देता हूँ। शो का कलर भी जो है ना वो तकरीबन 13 आने हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। और मैं आपको दूसरी साइड से दिखा देता हूँ। टंकी आपको नज़र आ रही है, बिल्कुल कलर सही है। साइड से नज़र आ रहा है, पैदान नज़र आ रहा है, अच्छी कंडीशन में और माकूल रेट है। मैं इसकी डिमांड के बारे में आपको बाद में बता देता हूँ। शो देख सकते हैं आप। डिमांड इसकी बहुत ही माकूल। इसकी डिमांड 6,75,000 रुपये है। और थोड़ी देर बाद आपकी स्क्रीन पे नंबर नज़र आ रहा होगा। आप मज़ीद मालूमात इस नंबर से ले सकते हैं। इनमें से कम बेशी हो सकती है, आप मालिक के साथ रब्ता करेंगे तो। साफ कंडीशन में ट्रैक्टर है, जैसे कि आपको नज़र आ रहा है। और जो ये नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा है 0342478261 0342 47 82 614। आप इस नंबर पर रब्ता करके मज़ीद मालूमात ले सकते हैं। हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।